हेलो मुंद्रा, तो ठंडी की सीजन आ चुकी है और क्या आप भी ये ठंडे पानी से कपड़े धोने में परेशान? तो जंबो लाया है आपके लिए इनबिल्ट हीटर वाला फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन और कैपेसिटी रहेगी इसकी 7 kg तक। फीचर्स की बात करें तो इसमें मिल जाएगा आपको जम्प सील टेक्नोलॉजी जो मारेगा 99.99% तक के जम्प्स। बात करें वॉशिंग की तो इसमें मिल जाएगा आपको हाइजेनिक वॉश, क्योंकि इसमें लगा हुआ इनबिल्ट हीटर जो पानी को करता है 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म। तो इसमें मिल जाएगा आपको एक्वाजेट पल्सेटर जिसकी डेप्थ रहेगी 2.5 इंचेस तक, जो हेल्प करेगा आपके कपड़ों को जल्दी और अच्छा धोने में। साथ ही इसमें आप करवा सकते हैं फाइनेंस में 0 डाउन पेमेंट विथ नो कॉस्ट EMI। तो आज ही विजिट करें हमारी ब्रांच जंबो इलेक्ट्रॉनिक्स पर।